सो जय के शर्मा भाई लोगों, तो कैसे आप सब लोग। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे, फिट एंड फाइन होंगे। तो अभी चल पड़े हम वर्कआउट करने के लिए, रनिंग करने के लिए। अभी चलते हैं और मिलता हूँ मैं आपसे। सो गाइस, अभी ट्राई करते हैं मिक्स पुशअप करने की, और आज से मैं ट्राई करूँगा रोज़। सो गाइस, आगे देखिए, यहाँ पे आग लगा रखी है उन्होंने जहाँ से धुआं आ रहा है। तो ये कहना चाहूँगा, आग ना लगाएं जंगलों में। सो गाइस, हमने वर्कआउट कर दिया है और आज मैंने एक नया वेरिएशन ट्राई किया, मिक्स्ड पुशअप्स। और अभी सब कुछ हो चुका है, अभी चलते हैं घर और अभी ब्लॉग को करते हैं एंड। आई होप गाइस आप सबको ब्लॉग अच्छा लगा। अगर आप सबको ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइस। बाय बाय, टेक केयर, जय श्री राम। मिलता हूँ।